क्या आपने कभी सोचा है कि हमें जमाई क्यों आती है? ये दरअसल हमारे दिमाग के दर्जा हरारत को कंट्रोल करने का एक तरीका है। हमारा दिमाग एक मखसूस दर्जा हरारत पर ही बेहतरीन तरीके से काम कर सकता है। लेकिन जब हम ज़्यादा काम करते हैं या नींद पूरी नहीं होती तो दिमाग थक कर गर्म हो जाता है। इसे ठंडा रखने के लिए हम जमाई लेते हैं। जमाई लेने से हमारे जबड़े खींचते हैं, जिससे दिमाग की खून की नालियों में खून का बहाव बेहतर होता है। इस दौरान जब हम नाक और मुँह से हवा खींचते हैं तो ये हवा खून को ठंडा कर देती है। ये ठंडा खून दिमाग तक पहुँचकर उसे ठंडा कर देता है और दिमाग दोबारा अपने काम के लिए तैयार हो जाता है। सब्सक्राइब फॉर मोर।